जय हिंद दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल NHDS प्रैंक पे। वी आर बैक अगेन विद द न्यू वीडियो पे। हाँ, तो आज हम लोगों ने किया बहुत धमाकेदार वीडियो। जाओ वीडियो देखो, पता चल जाएगा। और अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करते जाना। और कुछ प्रैंक के बारे में बताना, कौन सा प्रैंक किया हम लोग? प्रैंक पूरा देखना, बहुत ही मेहनत लग रहा है। मिर्गी पकड़ा था आज हमको। जाओ प्रैंक पूरा देखो, अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना एंड दोस्तों के साथ शेयर करते रहो वीडियो को। और वीडियो बहुत ही लगता है मेहनत बनाने के लिए, और आप लोग भी थोड़ा देख के मेहनत कर दो। और चलो वीडियो करते हैं। छोटा मुड़ा देगा, ठीक है ना। पानी नहीं देना, मिर्गी में पानी नहीं देना। ठीक है दो, ठीक है दो। नहीं, पानी नहीं देना, पानी नहीं देना। दांत नहीं पकड़ा। ठीक है ना। A few moments later. জল খাবে নাকি? জল দেখো তো, জল খাবে না? জল আছে? जल्दी से नहीं। সাবধানে फिर मिर्गी हो जाएगा। ठीक है, तो जितना वेट खाओ ना तो घर से निकलेगा। दांत छोड़।
के रख, दांत छोड़ के रख, दांत छोड़ के रख, दांत छोड़ के रख। आराम से, आराम कर, आराम कर। बैठ, बैठ। आराम कर, हाँ, ठीक है। बता, मिक्स कर दे। जब तबीयत खराब है तो घर से बाहर निकाल শুয়ে দাঁড়া, শুয়ে দাঁড়া, শুয়ে দাঁড়া, শুয়ে দাঁড়া।